أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيدي إنه أواب. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تصوروا المحراب؟ إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف. خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. سورة الصاد کی 10 آیتیں ہیں جن کے بھی آپ کے سامنے تلاوت کی گئی. آیت نمبر 17 سے اس حصے کا آغاز ہوا اور آیت نمبر 26 پر اختتام ہوا، جس پر کہ دوسرا رکوع بھی ختم ہو رہا ہے. اور ان آیتوں میں حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والتسلیم کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا. پھر آگے دیکھیں گے کہ آپ حضرت سلیمان علیہ السلام کا تذکرہ ہے، پھر حضرت ایوب علیہ السلام کا تذکرہ ہے. ان تین نبیوں کی زندگی سے اللہ تعالیٰ نے ایک ایک واقعے کا تذکرہ فرمایا، اور آخر میں اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم، حضرت اسحاق اور حضرت یعقوب، حضرت اسماعیل، حضرت یسع اور حضرت ذوالکفل ان کے ناموں کا تذکرہ فرمایا. اس طرح سے یہ 9 انبیاء علیہ الصلوۃ والتسلیم ہیں جن کا یا تو ناموں کا تذکرہ ہے یا پھر کچھ واقعات کا تذکرہ ہے. اس صورت میں یہ واقعات کیوں آ رہے ہیں، اس کا مقصد کیا ہے، اس مقصد کو سمجھنے کے لیے آپ اپنے ذہن میں
جو آیتیں گزر چکی ہیں اب تک سورۃ الصاد کی، ان 16 آیتوں کا اعادہ کر لیجئے اور اس کے مفہوم کو تازہ کر لیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے بات ارشاد فرمائی کہ نصیحت والا یہ قرآن گواہی دے رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا یہ کلام انسان کی نجات کے لیے ہے، انسان کی سعادت کے لیے ہے، ترقی کے لیے ہے، لیکن بل الذین کفروا فی عزت و شقاق، مصیبت یہ ہے کہ لوگ غرور میں پڑے ہوئے ہیں، مخاصمت میں پڑے ہوئے ہیں، جھگڑالو ہے، اپنی انانیت کو نبھا رہے ہیں، اور میں عرض کر چکا ہوں کہ یہ وہ غرور اور انانیت، میں پن کہ میں ہی صحیح سمجھ رہا ہوں، میں ہی صحیح کرتا ہوں، یہ بہت جان لیوا ہوتا ہے، انسان کو تباہ کر دیتا ہے، فرعون بنا دیتا ہے، نمرود بنا دیتا ہے، ابو جہل بنا دیتا ہے۔ اس میپن کو نکالنے کے لیے اللہ تعالی نے چند اپنے نبیوں اور رسولوں کے واقعات کا تذکرہ فرمایا، اور اللہ تعالیٰ نے ان واقعات کی سلوٹوں سے، ان واقعات کے ذریعے سے یہ بتایا کہ اللہ تعالیٰ کے یہ برگزیدہ بندے جن کی فضیلتوں کا بہت ہی اونچا مقام ہے، اور اس کی وضاحت ابھی کچھ ہی دیر میں آئے گی جب حضرت داؤد علیہ السلام کا تذکرہ آئے گا، اتنی فضیلتوں کے حامل اللہ تعالیٰ کے بندوں کا عالم یہ تھا کہ اگر دنیا میں میپن جائز ہوتا، انانیت جائز ہوتی، پراؤڈی بننا جائز ہوتا، اپنی خود ستائی تعریف کر لینا جائز ہوتا، تو ان شخصیات کے لیے زیبا ہوتا، لیکن ان کا عالم کیا تھا، ان کی بندگی کیسے تھی، اللہ تعالیٰ کے دربار میں کس فروتنی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ ٹوٹ کر اللہ کے دربار میں حاضر ہوتے تھے، اور جب بندے کے اندر یہ ادا آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے آگے وہ ٹوٹ جاتا ہے، بندگی کا اظہار کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس بندے کے مقامات بلند کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنی اور رحمتوں کے دروازے کو اس بندے کے لیے کھول دیتا ہے، توفیق، ہدایت، ترقی، سعادت اس بندے کو نصیب ہوتی ہے، جیسے کہ حضرت داؤد علیہ السلام کے واقعے میں آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ صاف ارشاد فرماتا ہے، اصبر علی ما یقولون، اے نبی، اے رسول، آپ صبر کریں جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں مشرکین مکہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت میں ضد میں پڑے ہوئے ہیں اور ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کر رہے ہیں، ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کرتے ہوئے بدتمیزی کر رہے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مختلف ناموں سے موسوم کر رہے ہیں، کوئی شاعر کہہ رہا ہے، کوئی مجنون، کوئی جادوگر کہہ رہا ہے، کوئی کاہن، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عالم یہ ہے کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعوت حق ان کے سامنے پیش کرتے تو وہ ری ایکشن، وہ رد عمل کا وہ مظاہرہ کرتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پر بڑا اثر پڑتا، بہت تکلیف ہوا کرتی، جیسے کہ ان کا ایک رد عمل یہ ہوتا تھا کہ وہ قالوا ربنا عجل لنا قطنا، جو آپ کہتے ہیں نا کہ اللہ کی نافرمانی کی شکل میں عذاب آتا ہے، تو وہ عذاب پیش کریے، دکھائیے، یہ روز کی جھک جھک ختم ہو جائے، ذرا عذاب لے کر آ جائیے۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت افسوس ہوتا کہ میں ان کے سدھار کی بات کر رہا ہوں، میں ان پر شفقت کر رہا ہوں، میں ان کو سنبھالنے کے لیے کوشش کر رہا ہوں، اور یہ اپنی تباہی کو دعوت دے رہے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس کبیدہ خاطر کو جو دل ٹوٹتا تھا، اس پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اصبر علی ما یقولون، آپ صبر کریں جو کچھ وہ کہہ رہے ہیں، نظر انداز کرتے جائیں آپ، اور ذرا آپ یاد کیجئے، وَذْكُرْ عَبْدَنَا دَاوُدَ، ہمارے ایک بندے داؤد کو آپ یاد کر لیں، ذَلْ اَيْدِ اِنَّهُ اَوَّاب، اب اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کی صفتوں کا تذکرہ فرمایا،
पहली हजरत दाऊद अलैहि सलाम की सिफत फरमाया जल आई थी, ताकतवर थे वो, कमजोर नहीं थे। अल्लाह ताला ने इनको अजीबोगरीब सलाहियत दी थी, लेकिन ताकत के नशे में चूर होकर अल्लाह के नाफरमान नहीं थे। इन्नहु अव्वाब, वो बार बार लौट कर अल्लाह के दरबार में आते थे, रुजू करते थे, रोते थे, तौबा करते थे, गिरियाजारी करते थे। हजरत दाऊद अलैहि सलाम को अल्लाह ताला ने ऐसी अजीबोगरीब सलाहियत दी थी कि एक गुमनामी से हजरत दाऊद अलैहि सलाम ने शोहरत का वो सफर तय किया। चंद दिनों में, एक हफ्ते डेढ़ हफ्ते के अंदर, जो बहुत कम इंसान कर पाता है। यूं ही बनी इसराइल बहुत पिटे हुए थे उस जमाने में। हजरत इसहाक अलैहि सलाम की ये वो नस्लें जो मुल्क से निकाल दी गई थी, जिलावतन कर दिया गया था, और उन पर जालिम हुकुमरान हुकूमत कर रहे थे। उस वक्त मारे जिल्लत के बनी इसराइल ने अल्लाह ताला के दरबार में रो रो के ये दुआ की थी कि परवरदिगार, कोई एक ऐसा बंदा आप इनायत फरमाए जिसकी निगरानी में, जिसकी सरबराही में हम अपनी ममलकत को दोबारा हासिल कर सके। तो अल्लाह ताला ने हजरत तालूत को उनका सरबरा बनाया। हजरत तालूत जिला वतनी में मुल्क से बाहर बनी इसराइल को जमा कर रहे हैं, उनके अंदर हौसले पैदा कर रहे हैं, उनके अंदर जंग करने की सलाहियत पैदा कर रहे हैं। जरा आप अंदाजा कीजिए कि इंसान के हाथ में मुल्क हो, इक्तदार हो, हुकूमत हो, दौलत हो, तब तो वो फौज को तैयार कर सकता है। लेकिन जो खुद अपने मुल्क से महरूम है और जो खुद नानशबीने का मोहताज हुआ जा रहा है, वो जंगी सलाहियत पैदा करे, ये खुद एक बड़ा कारनामा होता है। चंद मुट्ठी भर नौजवानों को हजरत तालूत ने तैयार कर लिया। उन्हीं में हजरत दाऊद अलैहि सलाम थे, जो बहुत कमसिन थे और बकरियों को चराया करते थे। 16-17 साल के नौजवान थे और बकरियों को चराया करते थे। वो भी उस फौज में शामिल हो गए। और उसके बाद अब ये फौज धीरे धीरे आगे बढ़ी। नहरे उर्दुन को पार करने के बाद अब फलस्तीन के उन सिपाहियों से मुकाबला करना है जो बहुत जंगी महारत रखते हैं, और फिर उन पर जो सरबरा है, उनका जो लीडर है, वो तो बहुत खतरनाक, दूर दूर तक उसकी शोहरत है, और उसका नाम है जालूत। उस जालूत का नाम आते ही अच्छे अच्छों की नींदें उड़ जाती थी। लेकिन अब उससे भिड़ना है, जंग करना है, और फिर अपना मुल्क हासिल करना है। लिहाजा ये बनी इसराइल मुट्ठी भर, रिवायतों में आता है 313 थे, जो बदरी साहबा की तादाद है वही तादाद इनकी थी। और उसके बाद मैदान में पहुंच गए, और दूसरी तरफ से लंबा चौड़ा कवि हैकल पहलवान जालूत, ऐसा बड़ा सूरमा जिसकी जंगी सलाहियतों का जमाना मोतरफ था, वो अपने लश्कर के साथ बाहर आ गया शहर के। और उसके बाद कहा कि जंग करने की क्या जरूरत है, पहले एक काम करो, मेरे मुकाबले के लिए तुम में से कोई आ सकता है तो आ जाए। अब हजरत तालूत की फौज पे सत्ताधारी हो गया खामोशी, किसी के अंदर हिम्मत नहीं है कि वो जाकर जालूत से भिड़े। तो हजरत दाऊद अलैहि सलाम ने अपने अमीरे लश्कर से, हजरत तालूत से कहा, आप मुझे इजाजत दीजिए। ये वो मौका था कि फौज जब ठंडी पड़ गई थी तो हजरत तालूत ने कहा था कि मैं वादा करता हूं कि जो जालूत से भिड़ेगा, जंग करेगा, न सिर्फ ये कि मैं उसको पूरी हुकूमत और सरबराही दे दूंगा, बल्कि अपनी बेटी से उसका निकाह भी करूंगा। इसके बावजूद, इतनी रग़बत दिलाने के बावजूद, किसी के अंदर हिम्मत नहीं थी कि वो जालूत से मुकाबले के लिए निकल पड़े। लिहाजा खामोशी छाई हुई है। हजरत दाऊद अलैहि सलाम आगे बढ़कर कहते हैं, मुझे आप इजाजत दीजिए, दुबले पतले भी हैं और उम्र भी ऐसी नहीं है, कमसिनी है, 16-17 साल के, कोई तजुर्बेकार किस्म के सूरमा नहीं है कि उनको मैदान में उतारा जाए और वो जालूत को
ठिकाने लगाए, लिहाजा हजरत तालूत ने नजरअंदाज करने की कोशिश की। दोबारा ऐलान किया, कोई नहीं आया सिवाय हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के। सिवारा ऐलान किया तीसरी मरतबा, कोई आगे नहीं बढ़ा सिवाय हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के। तो हजरत तालूत मजबूर हो गए और उन्होंने कहा कि मैं मुनासिब तो नहीं समझता हूँ, लेकिन तुम्हारे सिवा कोई पेशकश नहीं कर रहा, ठीक है अल्लाह का नाम लेके तुम आगे बढ़ो। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम वो एक टेक्निक के माहिर थे, और वो टेक्निक ये कि अच्छा खासा बड़ा हेवी किस्म का पत्थर, उसको उठाकर वो रस्सी में बांधकर बड़ी ताकत से गोल फिराते थे, और गोल फिराने के बाद जो निशाना लगा के छोड़ते थे तो वो पत्थर चूकता नहीं था, निशाने पे लगता था। और ये टेक्निक हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम इस्तेमाल करते थे जब वो बकरियों को चराते थे तो दरिंदों को भगाने के लिए, जो दरिंदे हमला करते थे उनको भगाने के लिए हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम यही तदबीर अपनाया करते थे। लिहाजा वो बड़ा कवी है कर लंबा चौड़ा पहलवान खड़ा हुआ है और सामने एक निहत्ता सा कमजोर सा नौजवान आगे बढ़ रहा है, तो उसने कहा ये इस बच्चे से मैं क्या मुकाबला करूंगा। तो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह ताला ने तेरी मौत मेरे हाथों मुकद्दर कर दी, और अपनी वही रस्सी उठाई और एक नोकीला बड़ा सा पत्थर साथ लेते आए थे, और बड़े इंतखाब के बाद वो पत्थर लिया था, नोकीला भी था वजनी भी था, और उसको उस रस्सी में बांधा और फिराना शुरू किया, और वो पूरे जंगी लिबास में खड़ा हुआ है। जालूत का आलम यह है कि लोहे का लिबास पहन के खड़ा हुआ है, सिर्फ दो आंखों के दरमियान पेशानी का एक हिस्सा खुला हुआ है, बाकी बिल्कुल महफूज बंद। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने उस पेशानी के हिस्से का निशाना दिया और बड़ी तेजी के साथ वो रस्सा फिरा कर निशाने पे छोड़ा, तो पत्थर तीर की तरह जाकर उसके दोनों आंखों के दरमियान के हिस्से में धस गया, खून का फवारा निकला और वो खड़ा नहीं रह सका, बेहोश होकर गिर गया। जब वो गिरा तो उसका जो लश्कर था वो घबरा गया और पलट के भागने लगा, और फिर हजरत तालूत का लश्कर वो आगे बढ़ता चला गया और जालूत की मौत हो गई, और फलस्तीन पर फिर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का और हजरत तालूत का कब्जा हो गया। और फिर अल्लाह ताला ने जैसे कि उन्होंने वादा किया था हजरत तालूत ने कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम अब हुक्मरान बन गए, बड़े ताकतवर, और आपका आलम यह है कि आपकी शोहरत है, आपका आलम यह है कि आपके अंदर तदब्बुर है, आपका आलम यह है बड़े दानिशमंद है, और इसके साथ साथ इतने इबादत गुजार कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते थे हजरत दाऊद और हजरत दाऊद के रोजों से अफजल कोई चीज नहीं है। हजरत दाऊद की नमाजें और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के रोजे, फरमाया इससे बेहतर इससे अफजल कोई चीज नहीं हो सकती। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया क्या मामूल था हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं वो एक दिन रोजा रखते थे और एक दिन रोजा नहीं रखते थे, एक दिन आड़ रोजा। इसकी क्यों फजीलत है? इसकी फजीलत इसलिए है कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम चाहते तो डेली रोजा रख सकते थे, रोजाना रोजा रख सकते थे, लेकिन जरा आप सोचिए अगर रोजाना रोजा रखा जाए तो मैदा आदी हो जाता है, फिर रूटीन पर आ जाता है, वो बात नहीं होती, भूख नहीं लगती, तकलीफ नहीं होती। इसीलिए हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम एक दिन रोजा न रखते, लंच लेते और एक दिन रोजा रखते ताकि कुर्बानी हो, तकलीफ हो, भूख महसूस हो। और नमाज के सिलसिले में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की नमाज का आलम यह था कि आधी रात सोने के बाद बेदार हो जाया करते थे और फिर आप तहज्जुद का सिलसिला शुरू कर देते, और फजर से पहले पहले वक्त सहर जब जबूर की तिलावत करते, और जबूर के माने मुनाजाते होती हैं दुआएं, जब वो दुआओं के लिए सदा बुलंद करते तो आलम यह होता फिजा बन जाती थी, और ऐसी फिजा बन जाती थी कि अल्लाह ताला खुद इरशाद फरमाता है इन्ना सखरना अल जिबाला माहु युसब्बिहना बिल आशी वल इशराक,
کہ ہم نے پہاڑوں کو بھی ان کے لیے موم اور مسخر کر دیا تھا کہ پہاڑ بھی ان کی آواز کے ساتھ آواز لگاتے ہیں. بازگشت ہوتی صدا آپ کی گونجتی وادیوں میں بالعشی کی والاشراق. عشی کہتے ہیں وہ وقت جبکہ سورج ڈھلنا شروع ہو جاتا ہے, اور اشراق کہتے ہیں اس وقت کو جبکہ سورج چڑھنا شروع ہو جاتا ہے. نماز اشراق آپ نے سنا ہوگا کہ ابھی اشراق کا وقت ہے, سورج چڑھ رہا ہے, چڑھتے چڑھتے آپ جانتے ہیں کہ 12 بجے کے آس پاس اب سورج ڈھلنا شروع ہو جاتا ہے, غروب کی طرف مائل ہونے لگتا ہے. وہاں سے عشی کا وقت عربی کے اعتبار سے شروع ہو جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے کہ صبح و شام حضرت داؤد علیہ السلام نماز کا اہتمام کرتے ہیں, اور حضرت داؤد علیہ السلام جب دعاؤں کا اہتمام کرتے, مناجاتیں پڑھتے, نماز پڑھنے کے بعد صدا لگاتے, ذکر کی, دعا کی, تو والطیر محشورۃً, پرندے بھی اللہ تعالیٰ آپ کے لیے جمع کر دیتا. محشور حشر کے معنی آپ جانتے ہیں, جمع کر دینا, اکٹھا کر دینا. پرندوں کو بھی اللہ تعالیٰ آپ کے سر پر اکٹھا کر دیتا کہ پرندے جھنڈ کے جھنڈ لگائے حضرت داؤد علیہ السلام کی دعاؤں کو سنتے, وہ خود بھی چہچہاتے اور اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے. کل لہو اواب, ہر پرندہ اور ہر مخلوق حضرت داؤد علیہ السلام کی بات سننے لگتی, حضرت داؤد علیہ السلام کی طرف لوٹنے لگتی. یا یہ کہ کل لہو اواب, ساری کی ساری مخلوق اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتی ہے, لوٹتی ہے, اس کا ذکر کرتی ہے, اس سے دعائیں کرتی ہے. کوتاہی اگر کرتا ہے تو انسان ہی کرتا ہے. لہذا یہاں اللہ تعالیٰ نے دو خاص صفتوں کا تذکرہ فرما دیا. ذل ایدی, بڑے طاقتور تھے, کمزور نہیں تھے, بلکہ حضرت داؤد علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بڑی صلاحیتیں عطا کی تھی. دوسری بات, انہ اواب, بہت رجوع کرتے اللہ سے, بہت استغفار کرتے, بہت روتے گڑ گڑاتے اللہ سے, لو لگاتے, اور اتنا روتے گڑ گڑاتے لو لگاتے کہ حضرت داؤد علیہ السلام کے ساتھ دیگر مخلوق بھی شامل ہو جاتی. تیسری صفت دیکھیے, وہ شددنا ملکہ, اور ہم نے ان کی مملکت کو بہت مضبوط کر دیا تھا. حضرت داؤد علیہ السلام کی مملکت بہت مضبوط تھی, کہیں جھول نہیں تھا, کچھ حصہ آؤٹ آف کنٹرول ہو رہا ہو, کہیں کسی حصے میں باغی کوئی بنا جا رہا ہو, یہ ساری چیزیں نہیں تھی. حضرت داؤد علیہ السلام کی حکومت بہت زبردست تھی, طاقتور قسم کی حکومت تھی. یہ تیسری صفت ہوگی کہ اللہ تعالیٰ نے خود حضرت داؤد علیہ السلام کو طاقتور بنایا, اور دوسرے یہ کہ اپنے ذکر کا ایک خاص طریقہ عنایت فرمایا, تیسرے یہ کہ آپ کی حکومت بھی بہت مضبوط جاندار. وَآتَيْنَاهُ الْحِكْمَةَ, اور چوتھی چیز یہ کہ ہم نے ان کو بڑی دانائی دے رکھی تھی, اور حضرت داؤد علیہ السلام ہی کی یہ دانائی کا نتیجہ تھا, حضرت داؤد علیہ السلام کی دانش مندی کا نتیجہ تھا کہ آپ نے اپنی مملکت کو بہت دور تک پھیلا دیا تھا اور کنٹرول میں کر لیا تھا. اور پھر حضرت داؤد علیہ السلام کی یہی وہ دانائی تھی جس کی وجہ سے آپ نے جنگی لباس ایجاد کیے تھے. پہلے ہوتا یہ تھا کہ لوہے کے لباس ہوتے تھے جس میں موومنٹ, یعنی ایک کام سے دوسرے کام کی طرف منتقل ہونا, یہ ذرا مشکل ہوا کرتا تھا. آسانی کے ساتھ وہ جنگی لباس پہنا ہوا سپاہی حرکت نہیں کر پاتا تھا. حضرت داؤد علیہ السلام پہلے, اگر آپ اجازت دیں تو لفظ استعمال کروں کہ پہلے سائنٹسٹ یا ٹیکنیشین تھے جنہوں نے جنگی لباس اس طور پر ایجاد کیا تھا کہ وہ سرکلز میں ہوتا تھا, جیسے کہ زنجیریں ہوتی ہیں, اور اس کی وجہ سے سپاہی وہ پہن کر پوری طرح حرکت کر سکتا تھا, جنبش کر سکتا تھا, اس کو کوئی مصیبت نہیں ہوا کرتی تھی. یہ حضرت داؤد علیہ السلام کی حکمت تھی, یہ حضرت داؤد علیہ السلام کی دانائی تھی. اور پھر پانچویں بات, وفصل الخطاب, اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کو فیصلہ کن بات چیت کرنے کی صلاحیت دی تھی, جچی تلی بات چیت. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اگر آپ ججز کی کلچر میں جائیں, معلوم کریں, تو آپ کو یہ پتا چلے گا کہ وہ ججز کی بڑی اہمیت ہوتی ہے جس کی ڈرافٹنگ بڑی پرفیکٹ ہوتی ہے. بہت جچی تلی بات جو ججمنٹ کرتا ہے
उसकी बड़ी अहमियत समझी जाती है, उसको बहुत माहिर समझा जाता है। ये हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की पांचवी खसूसियत थी कि वो फसलल खिताब, हमने उनको जची तुली बातचीत करने का मौका दिया था, सलीका दिया था, कम अल्फाज में पूरी बात कर लेते, बात में झोलना होता, कमी ना रह जाती, तकरार ना होती, कोई पहलू ऐसा ना रह जाता जो समझ में ना आ रहा हो। ये सारी खसूसियत जिस पे पाई जाती है उसको फसलुल खिताब कहते हैं। तो जरा देखिए, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ताकतवर भी हैं, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की ममलकत भी ताकतवर है, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम टेक्निकल शऊर रखते हैं, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम जजमेंट की सलाहियत रखते हैं, और इसके साथ साथ वो अल्लाह के इबादत गुजार बंदे हैं, अल्लाह के नेक बंदे हैं। तो अगर गुरूर पैदा होना था तो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ही में पैदा होता। वो कहते मैं कुछ हूं तो जेबा भी था, अच्छा भी लगता। छोटे छोटे लोग कहते हैं मैं कुछ हूं तो बुरा लगता है कि छोटे जिस्म पे बड़ा लिबास यूं ही जचता नहीं, बड़ी शख्सियत हो बड़ा लिबास जचता भी है। लेकिन हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपनी जिंदगी में अना नहीं कहा, मैं नहीं, अनानियत नहीं थी, मैंपन नहीं था। आलम यह था हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का कि इतनी बड़ी ममलकत महीनों हवा चलती हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की हुकूमत खत्म ना होती, इतनी जबरदस्त ममलकत परिंदे भी आपकी आवाज के साथ आवाज लगाकर जिक्र करते, और आलम यह है कि पूरी दुनिया में उस वक्त की जो थी छोटी मोटी दुनिया उस पर रोब था हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का। और अल्लाह ताला के मकबूल बंदे, अल्लाह ताला के पसंदीदा बंदे, यहां तक कि अल्लाह ताला ने रिसालत से नवाजा, नबूवत से नवाजा, इससे बढ़कर क्या फजीलत होगी। सारी फजीलतों के जामे हो गए हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम। वो दाऊद अलैहिस्सलाम की बंदगी की कैफियत क्या है जरा आप गौर कीजिए। अल्लाह ताला के आगे टूट जाना, अल्लाह ताला की नाम की दुहाई अगर हो जाए तो अल्लाह ताला के दरबार में दौड़ के हाजिर हो जाना, ये हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की कैफियत कैसी थी जरा आप देखें। आगे अल्लाह ताला ने एक खास वाकया इरशाद फरमाया, और वो वाकया अगर आप तफसीर के जखीरे में देखें तो जरा मुख्तलिफ अंदाज में बयान किया गया। उसमें खास तौर पर मैंने इससे पहले भी अर्ज किया था कि हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में एक तो हजरत काब अल अहबार और दूसरे हजरत वहब इब्ने मुनब्बह, ये वो बड़े यहूदी उलमा थे, इन्होंने इस्लाम कबूल किया था। इस्लाम कबूल करने के बाद ये लोग आम तौर पर तौरात की रिवायतें मुसलमानों को सुनाया करते थे, और एक आध बार हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने भी समात फरमाया, क्योंकि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि अगर अहले किताब की बातें, बनी इसराइल की बातें बयान की जाए तो ला तु सद्दिक व ला तु कज़्ज़िब, उनको झुटलाने की जरूरत नहीं, उनका रिकॉग्नाइज्ड करने और तस्दीक करने की भी जरूरत नहीं। अगर शरीयत के खिलाफ पढ़ रही है तो ना लेना, और अगर शरीयत के मुआफिक है तो तुम सुन सकते हो। हत्तीसन बनी इसराइल वाला हरज फरमाया था, बनी इसराइल के वाकयात बयान किए जा सकते, कोई हरज नहीं। लिहाजा ये दोनों बुजुर्ग ये बहुत वाकयात बयान करते थे, और अगर आप इसको समझ लें तो बहुत सी चीजें समझना आसान हो जाएगा कि इन बुजुर्गों के जरिए से तफसीर के जखीरे में वो रिवायतें आई हैं जिनको हम इसराइलियात कहते हैं। इसराइलियात के माने बनी इसराइल की तारीखी बातें जो इस्लामी लिटरेचर में आ गई। उनमें पहले बुजुर्गों का आलम यह था कि काबिल एहतराम समझते, कबूल कर लेते कि अल्लाह वालों ने बयान की, लेकिन बाद में मुहद्दिसीन ने उनके अंदर जो सुकुम है, उनके अंदर जो झोल है, उनके अंदर जो बसावकात बाज अखलाकी गिरावट की बातें आ गई, उन सबको अलग किया। बिलखसूस बिलखसूस जो तफसीर के बहुत बड़े इमाम समझे जाते हैं, इमाम इब्ने कसीर रहमतुल्लाह ने, उन्होंने बहुत छांटा, बहुत अलग किया और बताया कि कौन सी चीजें काबिल कबूल है और कौन सी चीजें रिजेक्ट करने के काबिल है। लेकिन हमारे तफसीर के लिटरेचर में, जखीरे में बहुत से वाकयात आपको, सैकड़ों वाकयात आपको ऐसे मिलेंगे जो जरूरी नहीं कि आप उसको कबूल कर लें। आप कबूल कर ही लें, कुरान और हदीस है, ऐसा जरूरी नहीं।
यहां भी बहुत से वाकयात बयान किए गए इस वाकये की तशरीह के सिलसिले में, और एक दो वाकयात वो बिल्कुल यहूदियों के ज़ौक के हैं, इस्लामी ज़ौक उनको कबूल ही नहीं करता। और मैं नाम का भी इशारा कर दूं कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम आपके लश्कर का एक सिपा सालार था, औरिया नामी, उसकी बीवी से दिलचस्पी रखते थे और निकाह करना चाहते थे, नऊज़ु बिल्लाह। ये सब खुराफात है और इन सब में पढ़ने की जरूरत नहीं है। मैं आपको एक ऐसी तशरीह कर रहा हूं जो कई मुफस्सिरीन ने और बिलखुसूस बिलखुसूस हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से उसको मुस्तदरक के हाकिम में बयान किया गया है। अल मुस्तदरक एक किताब है एक मुहद्दिस की जिनका नाम अल हाकिम है, और उन्होंने ये दावा किया मेरी किताब की जितनी रिवायतें हैं वो बुखारी और मुस्लिम की स्टैंडर्ड की है, उनसे चूक हो गई, छूट गई वो रिवायतें, उनका मैं इस्तदराक कर रहा हूँ, उनको मैं बयान कर रहा हूँ, इसीलिए उस किताब का नाम ही है अल मुस्तदरक अल हाकिम, हदीस की बुलंद किताबों में से है। उस किताब में हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास से जो रिवायत है उस रिवायत की रोशनी में मैं तफसीर करूंगा। और मैं इसलिए इंट्रोडक्शन कर दिया, बाद में बाज़ लोग ये ना कहे मैं तो फला वाकया पढ़ा था, मैं तो फला वाकया पढ़ा था, वाकयात बहुत से हैं, लेकिन मैं एक वाकये को लेकर चल रहा हूं ताकि हमारा आपका ज़हन मुतमईन हो जाए हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की इस आजमाइश पर जिसका तज़किरा अब आ रहा है। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम अगरचे के बहुत बड़े हुक्मरान थे, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम अगरचे के बहुत बड़े सिपा सालार थे, लेकिन अल्लाह ताला की इबादत में जर्रा बराबर कोताही पसंद न करते थे। लिहाजा हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का मामूल था कि रात में जब आप आराम फरमाते बिल्कुल फौरन इब्तदाए रात से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस अदा को पसंद किया कि रात देर नहीं करनी चाहिए, इशा के साथ ही आराम कर लेना चाहिए ताकि तहज्जुद में बेदार हो सके, तो इब्तदाई रात आधी रात आप आराम फरमाते और उसके बाद तहज्जुद में उठकर जो इबादतें शुरू करते तो इशराक तक मुस्तकिल आप इबादतें करते रहते। आप पर जो फर्ज थी, जैसी नमाजें फर्ज थी, जैसी इबादतें फर्ज थी उस लिहाज से, और आप ये पसंद नहीं करते कि ऐसे मौके पे कोई इंटरफियर हो जाए, मुदाखलत करे, कोई डिस्टर्ब कर दे जिक्र अस्कार पे। लिहाजा आपने एक ऐसा हुजरा बना लिया था जिसमें एक मेहराब थी और उस मेहराब में आप नमाजें पढ़ते, और अतराफ में बड़ी ऊंची दीवार थी ताकि कोई ना आए, दरवाजे को अंदर से वो लॉक कर लिया करते थे। अपने मामूल के मुताबिक दीवार चारों तरफ से घिरी हुई है, दरवाजा बंद है, गेट बंद है, मेहराब में हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम खड़े हुए इबादत कर रहे हैं कि अचानक वहल अता कनब उल खस्म इस्तसवरु अल मेहराब, क्या तुम तक वो वाकये की इत्तला पहुंची जिसमें झगड़ालू लोगों ने, झगड़ा करने वालों ने, झगड़ा करने वाले दो ग्रुप ने दीवार को फलान कर मेहराब में दाखिल हो गए। दीवार तसव्वुर अल मेहराब, तसव्वुर के माने होते हैं दीवार को फलानना, कूद के आ जाना, कूद के वो मेहराब में दाखिल हो गए, और इस दखल अला दाऊदा, और दाऊद अलैहिस्सलाम के पास दाखिल हो गए, पहुंच गए। अब हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम हैरान, बल्कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम घबरा गए के पहरेदार भी हैं, दीवार भी ऊंची है, लोगों को मालूम भी है कि इस वक्त मैं बातचीत नहीं करता हूं, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला के लिए ये वक्त मैं खास कर चुका हूं और इबादत करता हूं, ये कैसे दाखिल हो गए। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम घबरा गए, फफज़िया मिनहुम, घबराहट महसूस की हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने, होना हो ये दुश्मन है मुझे कत्ल करने के लिए आए हैं, और वक्त ऐसा है रात का और हथियार भी साथ में नहीं है, नमाजों की नीयत है, मेहराब के माने आप समझ लीजिए उस जमाने के एतबार से मस्जिद है, वो उस मस्जिद में हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम इबादत कर रहे हैं और दो आदमी दाखिल हो गए। और जरा ये भी तसव्वुर कर लीजिए कि बल्ब लगे हुए नहीं है और इलेक्ट्रिक सप्लाई नहीं है, पावर सप्लाई के स्विच दबा दिया, रोशनी हो गई, अंधेरा है, अंधेरे में देखा दो साए हैं, धन से कूद के दाखिल होके धीरे धीरे आगे बढ़कर करीब आ रहे हैं, तो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम घबरा गए और कुछ जोर से कहा होगा अल्लाह तेरी पनाह, अल्लाह महफूज रख,
तो उन्होंने सुना उन दोनों ने कि हजरत दाऊद अलैहि सलाम इजहारे परेशानी कर रहे हैं, तो कहा कालू ला तखफ, ने आपको घबराने की जरूरत नहीं हजरत, हम आपको नुकसान पहुंचाने के लिए नहीं आए, बल्कि खसमानी हम दो आपस में झगड़े हुए लोग हैं और फरीक मुखालिफ हैं, केस के सिलसिले में आगे बाजिन, हम दो ऐसी पार्टियां हैं जिसमें से एक पार्टी दूसरी पार्टी पर जुल्म कर रही है, ज्यादती कर रही है, नाइंसाफी कर रही है, झगड़ा हो गया है हमारा आपस में, एक जालिम है दूसरा मजलूम है, और एक सता रहा है दूसरा परेशान हाल है, तो हम चाहते हैं फाहकुम बैनना बिल हक, कि आप हमारे दरमियान इंसाफ की बुनियाद पर फैसला कर दें, फाहकुम बैनना, आप फैसला कर दें हमारे दरमियान बिल हक, इंसाफ की बुनियाद पर, हकीकत की बुनियाद पर, वला तुश्तित, और जरा बराबर भी आप ज्यादती न करें, जो हक है जिसका जो हिस्सा बनता है वह आप बता दें, वाहदीना इला सवा इस्सिरात, और जो सीधा रास्ता है उसकी जानिब आप हमारी बराए करम रहनुमाई फरमा दें, कि हम सवारे सिरात पर सीधे रास्ते पर जाते हैं, हक पर हम गामजन हो जाए, गलत रास्ते पर न चले। तो दाऊद अलैहि सलाम को इत्मीनान हो गया कि चलो एक केस है, एक झगड़ा है, उसको चुकाना है, तो आपने पूछा क्या झगड़ा है, क्या किस चीज में तुम फैसला करना चाहते हो, तो कहा इन्ना हाजा अखी, एक साहब उस पर बोल पड़े कि ये मेरा भाई है, लहू तिसऊन नाजतन, ये बड़े मालदार खाते पीते हैं और इनके पास 99 दुम्बिया हैं, दुम्बे आप जानते हैं बकरों की खास नस्ल को कहते हैं, लहजा इनके पास वो 99 है, 99 बकरियां हैं, और मेरा आलम यह है मैं गरीब हूं सीधा साधा, वलिया ना जतू वाहिदा, मेरे पास एक ही दुम्बी है, एक ही बकरी है मेरे पास, अब हो ही रहा है फकाल, वो मुझसे कह रहा है अकफिलनीहा, वो एक बकरी भी मुझे दे दे, और वअज़नी फिल खिताब, बातचीत में वो मुझ पर गालिब आ जाता है, बहुत बोलता है, चर्म जबान है, लहजा दलीलें बड़ी देता है और मेरी बोलती बंद कर देता है, वो ये कहता है तेरी एक बकरी अकेले नहीं रहेगी, मर जाएगी, घबरा जाएगी, तू अपनी एक बकरी भी मेरी बकरियों के साथ कर दे, सबके साथ परवान चढ़ जाएगी, ये नहीं सोचता कि मैं इस एक बकरी से भी हाथ धो लूंगा तो फिर मेरे पास सरमाया क्या रह जाएगा, जरिए आमदनी क्या रह जाएगा, लहजा वो बहुत बहस करता है, सुबह शाम मुझे परेशान कर रहा है, हर रोज मुझसे यही बहस कर रहा है, हम लोग जो है अब बेजार आ चुके हैं, आप फैसला कर दीजिए। हजरत दाऊद अलैहि सलाम के सामने केस रखा गया और इस केस में बता दिया गया कि एक के पास 99 बकरियां हैं, दूसरे के पास एक ही, जिसके पास 99 है वो बोलता बहुत है, और वो एक बकरी वाले पर भी कंट्रोल कर उसकी बकरी हड़प कर जाना चाहता है, ये है केस। हजरत दाऊद अलैहि सलाम ने समाअत फरमा और सुनने के बाद कहा बेशक उसने तुझ पर जुल्म किया कि तेरी एक बकरी का भी वो सवाल कर रहा है, मुतालबा कर रहा है अपनी सारी बकरियों के साथ मिलाने के लिए, अपनी बकरियों की भीड़ में तेरी एक बकरी को भी मिलाकर वो तुझको महरूम कर दे कर जो कोशिश कर रहा है, दरअसल ज़लमक, वो तुझ पर जुल्म कर रहा है, गलत कर रहा है, وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ الْخُلَطَاءِ لَيَبْغِي بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ, اور بے شک بہت سے پارٹنرز ایسے ہوتے ہیں, بہت سے شرکا ایسے ہوتے ہیں, لَيَبْغِي بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ, کہ وہ ایک دوسرے کے حق مارتے چلے جاتے ہیں, بیچارے جو سڑک پر فروٹ بیچتے ہیں, ترکاری بیچتے ہیں, ان کا بھی حق مار کر ریلائنس مارٹ والے ہو हड़प कर लेना चाहते हैं अपनी दुकानें खोल खोल कर, के अब इनको पेट भरने के लिए भी कोई जरिया ना रह जाए, जीने का जरिया हो तो एक ही हो कि इनके पास नौकरी की जाए, इनकी गुलामी की जाए, बाकी इंसान आजाद ना रह जाए, ये है इंसानों के जीने का तसव्वुर, सरमायादारी का इब्तदाई नुक्ता, सरमायादारी का जो आगाज होता है वो इससे कि दूसरों को महरूम कर दो, मेरा खजाना बढ़ाते चले जाओ, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दावत दी वो ये कि हर एक को परवान चढ़ाओ, सबको मजबूत करो,
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाथ में कुल्हाड़ी देकर कहते थे जाओ लकड़ियां काटो बेचो तिजारत करो तरक्की करो गुलामी की जिंदगी बसर न करो। लेकिन ये जालिमाना एक अंदाज होता है, रविश होती है कि अपना सरमाया बढ़ाते चले जाओ दूसरों को फकीर करते चले जाओ। अभी अब आपके सामने क्लिप्स आ रही होंगी, मैं मौजू से हट रहा हूं, लेकिन अक्सर लोग घबरा भी रहे हैं, लेकिन घबराने की जरूरत नहीं है। मुसलमानों के पास कौन सा सरमाया है, मुसलमानों को इतना नुकसान नहीं पहुंचेगा, अभी तो दूसरों ही को ज्यादा नुकसान पहुंचेगा कि आपकी बैंक में रकम रखी हुई है और फिर उसके बाद से बैंक को दिवालिया हो गया। अब ओरिजिनली है या झूठा है वो एक अलग बात है, दिवालिया होती है आपकी 90% रकम को बैंक अपने मसरफ में इस्तेमाल करके आपको 10% वापस कर देगा। 10 लाख अगर रखे हुए हैं 1 लाख आपको मिलेंगे, 9 लाख आपको ऐसे ही जैसे 1000 की पुरानी नोटें गायब हो गई वो 9 लाख भी आपके गायब हो सकते हैं। अभी तो हुकूमत ऑर्डिनेंस पेश करने में घबरा रही है, लेकिन ये सरमायादारी का तस्वीर है। बैंक क्यों करप्ट होते हैं, बैंक का दिवालिया क्यों निकलता है, इसलिए कि मैं और आप किसी जरूरत से 2-4-8 लाख कर्ज लेने के लिए जाते हैं तो वो इतने दिनों घुमाते हैं और ऐसी चप्पल घिसाते हैं कि अक्सर वो बेशतर आदमी विड्रा ही हो जाता है, छोड़ो किसी फाइनेंसियर से ले लें, हालांकि नहीं लेना चाहिए सब आराम है, लेकिन मैं एक बात अर्ज कर रहा हूं। और जो सरमायादार आते हैं और कहते हैं हमको 1000 करोड़ कर्ज दो, अंदर अंदर दूसरे दिन उनका कर्ज मंजूर हो जाता है, अंदर अंदर उनका दूसरे दिन उनका कर्ज मंजूर हो जाता आपको पता भी नहीं चलता। अब 1000 लेके लंदन भागेगा, अमेरिका भागेगा, अब बैंक का दिवालिया तो निकलेगा, बैंक तो डूबेगा। तो हम सबके जितने पैसे रखे हुए हैं 10,000 लोगों के, वो सारे पैसे बैंक हड़प कर लेगा ताकि सरमायादार को नुकसान न पहुंचे, आवाम जहन्नम में चले जाए। ये हुकूमत है जो आप पर लादती गई है, ये हुकूमत है जिसको अभी हमारे बरादराने वतन नहीं समझ रहे हैं, लेकिन जब सड़क पर आ जाएंगे वो तब उनको पता चलेगा कि हमने किसका इंतखाब किया था। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम कहते हैं, देखो ये शेयर पार्टनर्स होते हैं ना, वह इन कसीरन मिन अल खुलाता लयबगी बादू वाला बादिन, ये हड़प कर लेते हैं दीगर लोगों के हुकूक, जीना हराम कर देते हैं और उनकी दौलत पूरी इकट्ठी करके लेकर भाग जाते हैं। इल्ला लदीना आमनु वामिलु सालिहात वकलीलुम माहुम, हाँ ईमान वाले और ईमान के साथ नेकियों पर कारबंद रहने वाले अल्लाह के बंदे ऐसा हरगिज नहीं करते, वो कलीलुम माहुम, लेकिन वो माइनॉरिटी में है, कलीलुम माहुम, वो बहुत थोड़े से अकलियत में है। ये नेक लोग कभी ऐसा नहीं करते कि दूसरों का हक मार कर खा जाए, दूसरों को महरूम कर दे। हजरत दाऊद अलैहि सलाम ने फैसला फरमा दिया और उस पर पूरी रोशनी ने डाल दी कि ये 99 बकरियां रखने वाला एक बकरी को भी उछल लेना चाहता है, इसकी नीयत कितनी खराब है, माशरे में ऐसे लोगों की वजह से कितने बुरे असरात पड़ते हैं। ये सब बयान करने के बाद वदन दाऊद अन्नमा फतन्नाहु, और दाऊद अलैहि सलाम को गुमान हुआ कि बेशक अल्लाह ताला ने आजमा लिया आपको। वजन दाऊद, और दाऊद को गुमान हुआ अन्नमा, बेशक फतन्ना हो, हमने उनको आजमा लिया है, एक इम्तिहान में एक आजमाइश में डाल दिया। फस्तग़फरा, तो हजरत दाऊद अलैहि सलाम ने फिर तावील नहीं की, हजरत दाऊद अलैहि सलाम ने मैपन का मुजाहरा नहीं किया कि मैं अल्लाह सुबह शाम तेरे दीन की खिदमत करने वाला, पूरी हुकूमत को मैंने तेरे दीन की इताअत के लिए लगा दिया, मेरा आलम ये आधी रात तेरे दरबार में रोने वाला, लिहाजा मैं अगर ये कर रहा हूं तो मेरा क्या कसूर है, कोई सोचने की बात नहीं है, ये नहीं कहा हजरत दाऊद अलैहि सलाम ने। जैसे ही एहसास हुआ कि मैं एक आजमाइश में पड़ गया, एक इम्तिहान में पड़ गया, फस्तग़फरा रब्बहु, तो इस्तग़फार शुरू कर दिया, अपने रब से इस्तग़फार किया, वखर राकिया वअनाब, और रुको में झुक पड़े और रोने लगे और इनाबत की अल्लाह की जानिब रुजू किया। ये क्या था हज़रत दाऊद अलैहि सलाम को क्यों एहसास हुआ कि मैं एक आजमाइश में पड़ गया, क्यों हुआ ये एहसास, कौन सी आजमाइश थी, यही पे जरा रिवायतें मुख्तलिफ हो गई जिसकी वजह से परेशानी होती है, लेकिन बहुत साफ सीधा मफहूम मैं बयान करता हूं
کہ حضرت داؤد علیہ السلام نے دین کا حصہ حقوق العباد کے لیے رکھا تھا, بندوں کا حق ادا کرنے کے لیے ججمنٹ فرماتے, فیصلے فرماتے, مدد فرماتے, ان کے درمیان بیٹھتے اور سارا ٹائم ان پر خرچ کرتے. لیکن حضرت داؤد علیہ السلام نے یہ طے کر لیا تھا, یہ تہیا کر لیا تھا کہ رات کا وقت میں سوائے پروردگار کے کسی اور کو نہیں دوں گا, اپنے مولا کے دربار میں حاضر ہو کر اس کو راضی کرتے ہوئے اس کی عبادتوں میں اپنا وقت گزاروں گا. یہ میری رات اللہ کے لیے خاص ہو کی اعتکاف کی کیفیت میں, لہذا چاروں طرف دیواریں گھیر کر اپنی ایک مسجد چھوٹی سی بنا لی تھی اور اسی میں وہ رات بسر کیا کرتے تھے. جب یہ دونوں لوگ آئے فیصلے کے لیے اور گھنٹہ دو گھنٹہ انہوں نے لے لیا اور حضرت داؤد علیہ السلام نے اچھا خاصا وقت ان پر صرف کر دیا, تو حضرت داؤد علیہ السلام کو پچھتاوا ہوا کہ یہ پارٹنرز ہیں, میرا وقت لیتے رہتے ہیں, دن تھوڑا لیتے ہیں, رات میں جو اللہ کا حصہ ہے وہ بھی انہوں نے لے لیا. حضرت داؤد علیہ السلام اس پر تڑپ گئے, رو پڑے. یہ انبیاء علیہ السلام کی حساسیت ہوتی ہے. حضرت داؤد علیہ السلام چاہتے تھے, یہ کہہ سکتے نا کہ اللہ فیصلہ ہی تو کیا, جو جھگڑنے والوں میں میں نے فیصلہ کیا, نیک کام کیا, یہ بھی تو ایک عبادت کی قسم. نہیں, تعویلات نہیں. حضرت داؤد علیہ السلام کی زندگی میں اتنی بندگی تھی, ایسی انانیت نہیں تھی, انابت تھی, ایسا اللہ کی طرف رجوع کرنا اور ایسا ٹوٹ کر اللہ تعالیٰ کے دربار میں حاضر ہونا کہ جب یہ محسوس کیا کہ تہجد کے وقت میں سے 30-35-40 منٹ ایک گھنٹہ میں نے دوسرے معمول میں لگا دیا, تو میں نے اللہ تعالیٰ کے وقت میں ڈنڈی مار دی. اللہ تعالیٰ کے وقت میں ڈنڈی مار دی. مشرکین مکہ کیا کرتے تھے؟ مشرکین مکہ سورۃ الانعام میں آپ اٹھا کر دیکھ لیجئے, جانور قربان کرتے اور اس کے بعد حصے لگاتے, یہ حصہ لات کا ہے, یہ عزا کا ہے, یہ منات کا ہے, یہ اللہ تعالیٰ کا ہے, بتوں کے نام پر بھی اور اللہ تعالیٰ کے نام پر بھی. لہذا کیا کرتے تھے, وہ بتوں کے نام پر حصہ گوشت ڈال رہے ہیں اور اس کے بعد سے لات کے لیے گوشت ڈالا, منات کے لیے گوشت ڈالا, اللہ تعالیٰ کے لیے بوٹی جب ڈالنے لگے تو 2-3 بوٹیاں نیچے گر گئی, تو اللہ کو کیا ضرورت ہے گوشت کی. لات کے, منات کے اور دوسرے بتوں کے لیے گوشت ڈال رہے ہیں, ایک تو بوٹی گر گئی, اٹھا کے نہیں نہیں بھائی ان کو اگر کم ملے گا تو یہ رات میں آ کے پریشان کریں گے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں, مَا كَانَ لِلَّهِ فَيَسِيرُ إِلَى شُرَكَائِهِمْ وَمَا كَانَ لِشُرَكَائِهِمْ فَلَا يَسِيرُ إِلَى اللَّهِ. دنیا کے جو شرکا ہیں, جو تم سے اپنا وقت لیتے ہیں, تمہاری صلاحیت لیتے ہیں, تمہارا سرمایہ لیتے ہیں, اس میں جو حصہ ان شریکوں کا ہوتا ہے اس میں سے 1% بھی تم اللہ کو دینا نہیں چاہتے, اور اللہ تعالیٰ کا جو حصہ تھوڑا بہت ہے اس میں ڈنڈی مار مار کے تم دوسروں کو دیتے رہتے ہو. یہ ہماری اور آپ کی سب کی نفسیات ہے, یہ ہماری اور آپ کی سب کی نفسیات ہے. ہمارا عالم یہ کہ ہمارا پورا دن نوکری میں لگا ہوا ہے, پورا دن ہمارا گھر والوں کو راضی کرنے کے لیے لگا ہوا ہے, پورا دن ہمارا پولیٹیکل ایشوز میں لگا ہوا, پورا دن ہمارا تجارت میں اور دنیا کے کاروبار میں لگا ہوا ہے. اس پر میں کوئی تبصرہ نہیں کر رہا ہوں, کوئی غلط کام کر رہے ہیں یا برا کام نہیں, جو بھی ہے ہے. لیکن ہم نماز کے لیے وقت کبھی کبھی دیتے ہیں 5 منٹ 7 منٹ 10 منٹ, بڑا اللہ والا ہے تو 15 منٹ سنتوں کے ساتھ نماز پڑھنے. لیکن آپ ذرا دیکھیے کہ کاروبار کے وقت میں کسی کے پاس جاؤں اور چڑھتا ہوا دن ہے اور گاہک بیٹھے ہوئے اور میں کہوں 15 منٹ ذرا میں آپ کے سامنے قرآن پاک کی تلاوت کرنا چاہتا ہوں, آپ سنیے, تو وہ مجھے پاگل کہہ کے تھکے دے دے کے دکان سے نکالیں گے. لیکن جب عبادت کا وقت آتا ہے اور مؤذن بلاتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کا جو 15 منٹ کا وقت ہے, 15 گھنٹے تو غیر اللہ کو دیتے ہو, 15 منٹ جو اللہ کے ہیں اس میں گاہک آ جائے تو ڈنڈی مار دیتے ہو, نماز کو نہیں جاتے, پڑھ لیں گے نا, پھر دوبارہ بھی تو جماعت ہونے والی ہے, دوسری جگہ بھی تو نماز ہونے والی ہے, بغیر جماعت کی نماز بھی تو وضو سے پڑھی جا سکتی ہے. 2500 تعویلیں کر کر اللہ تعالیٰ کے وقت میں ڈنڈی ماریں گے, لیکن غیر اللہ کے وقت میں اللہ میاں کو 1 منٹ نہیں دیں گے, 1 منٹ نہیں دیں گے. آپ دیکھ لیجئے, سیلیبریشن ہو رہی ہے, فنکشن ہو رہا ہے, خوشیاں منائی جا رہی ہے, اس وقت کوئی آپ سے آ کے کہہ دے 10 منٹ چلو آؤ بیٹھو, ہم عبادت کر لیں, دعائیں کر لیں,
दस मिनट बैठो वाज नसीहत कर ले, लोगों को खल जाएगा, आस्तीने चढ़ा चढ़ा कराएंगे और बोलने वाले को अपनी मजलिस से निकाल देंगे, तफियान का बोल भी दाखिल हो गया। लेकिन जब अल्लाह ताला के लिए वक्त खास होता है, मस्जिद में हाजिर हो गए वजू करके नमाज पढ़ने में, वहां पड़ोस में एक बैठ गया, अच्छा सलाम अलैकुम, दुकान अच्छी चल रही है, दुकान अच्छी चल रही, मस्जिद में शुरू हो गया तस्करा तिजारत का, हरम में शुरू हो जाता है। हरम में मैंने सुना के हिंदुस्तान के कारोबार पे मुस्तकिल तबसरे होते चले जा रहे हैं, आप हरम में बैठे हुए, यहाँ तो रोना है, यहाँ तो गिड़गिड़ाना है, यहाँ तो पेशानी रगड़नी है कि ये वक्त मिलेगा भी कि नहीं मिलेगा। लेकिन अल्लाह के वक्त में बंदा डंडी मारने तैयार होता है, बंदों के हक में डंडी मारने तैयार, दुनिया के हक में डंडी मारने तैयार नहीं होता। ये होना इन कसीर मिन खुलफा, जब वक्त की हम तकसीम करते हैं तो हम ये ज्यादती हमेशा करते रहते हैं, जो अल्लाह का है उसमें तो डंडी मारो, उसमें औरों को घुसा दो, लेकिन जो औरों का है उसमें अल्लाह ताला को दाखिल ना होने दो, नऊज़ु बिल्ला। ये बंदगी का एहसास था, ये औरत दाऊद अलैहिस्सलाम का गुमान था कि अल्लाह के वक्त में, तहज्जुद के वक्त में, और जो नमाजों और दुआओं का वक्त था उसमें मैंने ये डिसीशन लिया, जजमेंट किया, फैसला किया, ये तो मैंने बहुत बड़ी नाफरमानी की अल्लाह ताला की, गिर पड़े, रोने लगे। और अनाम इरशाद फरमाया, खर्रा की एक फरमाया, गिरना, गिर गए हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम, पेशानी रगड़ने लगे, कहा मौला माफ फरमा दीजिए, मुझे ये नहीं करना चाहिए था कि इस वक्त में जो आपके लिए मैंने वक्फ किया दूसरों को मैं शरीक करता, ये मुझसे बहुत बड़ी कोताही हुई। इतना रोया हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने, इस ऐसी तड़प के दुआ की के फरमाया फगफरना लहु ज़ालिक, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कोई बात नहीं, हम आपकी इस कोताही को नजरअंदाज करते हैं और हम आपकी मगफिरत करते हैं। वह इन्ना लज़ुल्फ़ा, और वो हमारे बहुत करीब थे, वो बहुत करीब थे, वह हुस्ना मआब, और अंजाम के एतबार से वफात के वक्त जो खातिमा होता है वो खातिमे के एतबार से बहुत ही हुस्ने इख्तिताम और खातिमा बिल खैर के वो हामिल थे। कहा या दाऊद इन्ना जालना का खलीफता फिल अर्ज, बेशक ए दाऊद हमने आपको जमीन पर खलीफा मुकर्रर किया, हुक्मरान मुकर्रर किया। फाहकुम बैनन नास बिल हक, लहजा लोगों के दरमियान आप इंसाफ के साथ फैसले करें, इसमें जरा बराबर कोई कमी नहीं, आपका अजर वाला काम है, आपकी नेकियां हैं। वला तत्तबी अल हवा, ख्वाहिशात की आप पैरवी न करें, फयुदिल्लक अन सबीलिल्लाह, कि जब ख्वाहिश की इंसान पैरवी करने लगता है तो अल्लाह की राह से, अल्लाह के रास्ते से गुमराह हो जाता है। इन्नल्लज़ीना यदिल्लूना अन सबीलिल्लाह, बेशक अल्लाह के रास्ते से हट जाते हैं, लहु अज़ाबुन शदीदुन, उनके लिए बड़ा सख्त अजाब होता है, बिमा नसू यौमल हिसाब, इस बुनियाद पर के वो हिसाब किताब के दिन को भुला देते हैं, वो आखिरत के दिन को भुला देते हैं। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का ये अमल बताता है कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम किस यकसवी के साथ इबादत करते थे। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का ये अमल बताता है कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम कितने हसास थे कि अल्लाह ताला के वक्त में किसी को शरीक न करते। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का ये अमल बताता है कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास अनानियत नामी कोई चीज नहीं थी। हक था आपको, अगर आप ये कहते कि मैंने कोई गुनाह नहीं किया, अच्छा फैसला ही तो किया, हक था, हक बजानी बोलते आप, लेकिन नहीं कहा हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने, गलती समझी अपनी। अरे खैर, रसूलों की शान होती है कि जो नेकी होती है उस नेकी में भी देखते हैं बड़ी नेकी कौन सी है, छोटी नेकी कौन सी है, बड़ी नेकी अगर छूट गई तो उसको गुनाह समझ लेते हैं, वो रोते हैं उस पे, तड़प जाते हैं। लिहाजा अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि अपने दिलों से अनानियत को निकाल दो, अपने दिलों से जिद को निकाल दो, अपने दिलों से महबूब को निकाल दो, अल्लाह ताला के सामने एक ऐसे बंदे की हैसियत से हाजिर हो जाया करो जो बंदा टूटा हुआ हो, अपने आप को अल्लाह ताला के सामने कमजोर महसूस कर रहा हो, तब अल्लाह ताला का तकर्रुब मिलता है और बुलंदी मिलती है। फिर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने जो सजदा किया तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आलम यह हुआ
کہ آپ ممبر پر کھڑے ہوئے آیتوں کی تلاوت کر رہے ہیں. جیسے ہی خررہ کیا وہ عناب کہا ممبر سے اتر پڑے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سجدہ کیا, سارے صحابہ نے سجدہ کیا. اسی لیے یہ آیت آیت سجدہ ہے. اس کو سننے کی وجہ سے ہم سب پر سجدہ واجب ہو جاتا ہے, اور وہ سجدہ ہم سب کو حالت وضو میں قبلہ رخ ہو کر کرنا ضروری ہوتا ہے. جو حضرات باوضو ہیں وہ سجدے کا اہتمام ابھی کر لیں, جو باوضو نہیں ہے وہ وضو کرنے کے ساتھ سجدہ کر لیں. سجدے کو بھلا نہ دے, کیونکہ بھلانے سے وہ قضا ہو کر آپ کے حق میں رہ جاتا ہے. یہ آیت سجدہ کئی بار اگرچہ کے پڑھی گئی لیکن مجلس ایک ہی ہے, مجلس بدلی نہیں, اسی لیے ایک ہی سجدہ واجب ہوگا, وہ سجدہ آپ کو کرنا ہے. اور جو لوگ سن رہے ہیں دور دراز بھی بیٹھے ہوئے ہوں تو ان پہ بھی یاد رکھیے, سماعت سے سن لینے سے سجدہ واجب ہو جاتا ہے. وہ یہ نہ سمجھے آپ مجلس میں شریک نہیں ہے لہذا آپ پہ سجدہ واجب نہیں ہوا, سب پہ سجدہ واجب ہو جاتا ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کا تذکرہ کیا, حضرت سلیمان علیہ السلام کی فضیلتیں اور ان کا مقام, پھر حضرت سلیمان علیہ السلام کی بندگی, اللہ تعالیٰ کے دربار میں ٹوٹ کر حاضر ہونا, یہ چیزیں پھر آگے آ رہی ہیں انشاءاللہ. آئندہ اتوار اس کی وضاحت آپ کی خدمت میں رکھی جائے گی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.